أمنا على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ठीक بسم الله الرحمن الرحيم اللات ادھر ادھر نہیں چاندی अहमद इतों लाइट फट के उधर ला दे है इसते इतों इंजन पिछे हो रोशनी तो लै जाओ उधर मबादो पाउजो बिल्ला समी लालिम मिन शैतान रचीम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة إن الله وملائكته يصلون على النبي اوتھے جلا کے چلا لو نا اوتھے لاؤ جا کے ادن وچ پیچھے روشنی ہوے تار نہیں جاندی اوتھے او دے کول لا لو نا لیٹ اودی چلا لو تار ادھر لاؤ او دے کول يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك يا جماعة اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد سب کہہ دو صلی اللہ ٹھیک ہے ادھر پرانو رکھو پیشن لیٹ دا منہ پیشن رکھو ہے اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بس ٹھیک ہے إنك حميد مجيد حملہ باج نہ بخششاں میاں حملہ باج نہ رب رحمان ملدا عملہ باج نہ مرتبے اون اچے عملہ باج نہ مومنا شان ملدا اے تھوڑی جی نا یہ دی مخالف کر رہے ہیں جنہوں ادھنا آواز نہ ٹکرائے پھر تا دے آواز ختم ہونے وچوں معزز سامی نظرات نوالی میری آواز بلا ترام ماؤں اور بہنوں دیگر مضافات تو آنے والے غیور مسلمان بھائیوں دوستو بزرگوں ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک دی ذات پاک واسطے درود و سلام تاجدار مدینہ سروہ قلب وسینہ ساقی کوثر شافی مخشر آدی رہبر نبی القبلہ تعین سید العارفین شفیع المذنبین منبع رشد و ہدایت محبوب رب المشرقین و رب المغربین جد الاسنی والحسین مولانا مولا ثقلین ابی القاسمی محمد ابن عبداللہ سب کے دو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے انگنت لا تعداد رد ذرات لو زیادہ پانی دے قطرات لو زیادہ درختان دے پتیاں لو زیادہ بلکہ پوری کائنات دی جاندار چیزاں دے سانس لو زیادہ درود و سلام سب کے دو آمین معزز سامعین حضرات دین حاصل ہوندا ہے محنت نال बंदा खेतीबाड़ी करता है मेहनत नाल फसल हुंदी है जिहड़ी फसल ते मेहनत ना होवे ना
ਉਹਦੇ ਤੇ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਲਾਗਤ ਵੀ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਨ ਦੇ ਕੰਮ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਹੈ। ਅੰਬੀਆ ਬਹਿ ਕੇ ਦੁਆ ਮੰਗਦੇ ਨਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਇੰਨੀ ਦੁਨੀਆ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਰ ਦੇ, ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਪਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ 23 ਸਾਲਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, 13 ਸਾਲਾਂ ਮੱਕੇ 'ਚ, 10 ਸਾਲ ਮਦੀਨੇ 'ਚ, 40 ਸਾਲ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਐਲਾਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ 63 ਸਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕਮੋ ਪੇਸ਼ 1.5 ਅਰਬ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੇ। ਅਸਾਂ 2016 'ਚ ਇੱਥੇ ਬਣਾਇਆ ਇੱਕ ਕਮਰਾ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਨੇ ਡਬਲ ਮੰਜ਼ਿਲ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ ਇੱਥੇ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ, ਇੰਜ ਦਾ ਬਣ ਜਾਏਗਾ। ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ। ਸਾਡੀ ਉਮਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਨੇ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਦੀਨ ਸਿੱਖਣਾ ਹੈ। ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਉਲਮਾ ਕਰਾਮ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨਸਲਾਂ। ਮੌਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਇਲਾਹਾਬਾਦੀ ਇੱਥੇ ਚੌਕ ਇਲਾਹਾਬਾਦ 'ਚ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਮਸਜਿਦ ਬਣਾ ਗਏ, ਅਤੇ ਆਪ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਗਏ। ਮਸਜਿਦ ਅੱਜ ਵੀ ਆਬਾਦ ਹੈ, ਲੋਕ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ, ਜੁਮੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਅਸਾਂ ਵੀ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾਣਾ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਇੱਥੇ ਦੀਨ ਸਿੱਖਣਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਇੱਥੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮੁਸਾਫਰ ਹਾਂ, ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਜਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਕਾਰੀ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਆਮ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਇਹ ਬੱਚੇ ਨੇ ਐੱਮ ਏ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਐੱਮ ਏ ਉਸਤਾਦ ਕਿਤੇ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਨਾ ਨੌਕਰੀ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ 1.5 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲਦੀ। ਮਗਰ ਕਾਰੀ ਅਹਿਮਦ ਮਦਨੀ ਸਾਹਿਬ ਲਾਹੌਰ ਪੜ੍ਹੇ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਡੇਰਾ ਲਵਾ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਬੇਟਾ ਬੈਠ ਜਾਓ, ਹੁਣ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੋ, ਬੈਠ ਜਾਓ, ਨੀਚੇ ਆਓ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦਰਸ ਦੇਣ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਦਰਸ ਦੇਣ ਆਇਆ ਵਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਨੇ ਉਹ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬੱਚੇ ਇੱਥੇ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗ ਪਏ। ਬੇਟਾ ਬਾਤੇ ਨਾ ਕਰੇ, ਲੱਗ ਹੋ ਜਾਏ ਇਧਰ ਆ ਜਾਏ। ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੀਨ ਸਿੱਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਆ ਜਾਓ, ਕਰ ਸਕ ਬਵੋ ਇੱਥੇ। ਆਜ ਕਿਤਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਕਿ ਨਾ ਧੇਲਾ ਲੱਗਣਾ, ਨਾ ਇੰਗ ਲੱਗਣੀ, ਨਾ ਫਟਕਰੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹ ਜਾਣੇ। ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਹਸਨ ਨੰਬਰਦਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਹੁਸੈਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਲਾਈ, ਮਰਾਲੀ ਚੌਕ 'ਚ ਮੈਂ ਜੁਮਾ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦਾ ਸਾਂ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਉਮੀਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਲੱਗੇਗੀ, ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਆ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣ ਜਾਏਗੀ, ਫਿਰ ਇਹ ਮਦਰੱਸਾ ਬਣ ਜਾਏਗਾ, ਲੋਕ ਆਉਣਗੇ, ਦੀਨ ਸਿੱਖਣਗੇ। ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਅਸੀਂ ਬੈਠੀਏ, ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਅਸਾਂ ਸੁਣੀਏ, ਸਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਬੈਠ ਕੇ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਲੇਖੇ ਲਾ ਕੇ ਨਜਾਤ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ ਬਣਾਏ। ਅੱਛਾ, ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਹਿ ਜਾਣਾ ਇਹ ਵੀ ਅਮਲ ਬੜਾ ਉੱਚਾ ਹੈ। ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਪਾਂ ਮਾਰ ਦੇਣ, ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਹੁੱਕਾ ਪੀਂਦੇ ਨੇ, ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਡੇਰੇ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਚੁਗਲੀਆਂ ਕਰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਜੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹੋਏ, ਤੁਸੀਂ ਪਾਕ ਮਹਿਫਲ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਪਾਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਔਰ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਜਿਹਦਾ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਪੜ੍ਹ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਜਰ ਪਤਾ ਕਿੰਨਾ ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਲਈ। ਸੁਣਿਆ ਜੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਵਦੁਹਾ ਦੇ ਚਰੇ ਵਾਲਿਆ, ਵੱਲੈਲ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਾਲਿਆ, ਮਾਜ਼ਾਬ ਦੇ ਕਾਜਲ ਵਾਲਿਆ, ਆਲਮ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਸੀਨੇ ਵਾਲਿਆ, ਸਿਰਾਜੇ ਮੁਨੀਦ ਦੇ ਚਰੇ ਵਾਲਿਆ, ਬਦਰੇ ਮੁਨੀਦ ਦੇ ਮਕਾਮ ਵਾਲਿਆ, ਹਾਮਿੰਦ ਦੇ ਕੁਨਲ ਵਾਲਿਆ, ਤਾਹਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਿਆ, ਮੁਜ਼ੰਮਲ ਦੀ ਕਮਣੀ ਵਾਲਿਆ, ਮੁਦੱਸਰ ਦੀ ਚਾਦਰ ਕੇ ਸੁਣ ਵਾਲਿਆ, ਹਮਾ ਰਮਈ ਤੈ ਰਮਈ ਤਾਉ, ਵਲਾ ਕਿਨ ਅੱਲਾ ਅਰਮਾ ਦੇ ਦੈਨੇ ਪਾਕ ਵਾਲਿਆ, ਵਮਾਯਨ ਤੇ ਕੁਨਲ ਹਵਾ ਦੀਆਂ ਪਾਕ ਬੁਲੀਆਂ ਵਾਲਿਆ, ਕਦਨ ਰਾਤ ਅਕੱਲੂ ਬਾਵਾ ਜੇ ਸਮਾਂ ਦੇ ਚਰੇ ਵਾਲਿਆ, ਯਾਸੀਨ ਵਲ ਕੁਰਾਨ ਅਲ ਹਕੀਮ ਦੇ ਤਾਜ ਵਾਲਿਆ, ਇਹ ਕਮਨੀ ਵਾਲਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਮਬੂਬਾ, ਮਾਜੀ ਜੀ ਰੱਬੇ ਜਲੀਲ ਹੁਕਮ ਕੀ ਏ, ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਦਿਓ। ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਪਿਆ ਵੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਵੇ,
करदा खैरुकुम खैरुकुम मन ता अल्लामल कुरान अल्लामा अल्लाह पाक दे कुरान ने कहा मेरे नबी दे फरमान ने कहा है खैरुकुम खैरुकुम ताड़े चो बेहतरीन कौन है खैरुकुम मन ता अल्लामल कुरान व अल्लामा हूँ हर मां जड़ा कुरान दी तलीम लेंदा ते देंदा है वो ताड़े विचो बेहतरीन है मेरिया भैणा भी ध्यान ना सुनन मेरे वीर भी ध्यान ना सुनन अजीजा ने मन अर्ज करना चाह रहा में कोट अमृतसरिया दे आबासी आओ मेरिया भैणा भी ध्यान ना सुनन मेरे वीर भी ध्यान ना सुनन ये मरकज बनाया तेरे बच्चियां दे दीन वास्ते इस इलाके च बहार आ जाए इस इलाके च अल्लाह दा दीन आम हो जाए बच्चे बच्चे नु नमाज दी दुआ याद हो जाए नमाज दा तर्जमा याद हो जाए कुरान दा तर्जमा याद हो जाए ते बच्चे नु सौन दियां दुआवां वन बच्चे अपने माँ बाप दी कबर ते दुआ करन वाले बन जन माँ बाप दुनिया च जिंदा होन ते बच्चे माँ बाप दे फरमा बरदार बन जन सुबह तो लग के चार बजे तक इत्थे कारी साहब बच्चे पढ़ाते ने शाम नु भी भेजो ते कारी साहब इत्थे ही रहिंदे ने 24 घंटे उन्हां दी ड्यूटी इत्थे ही रहिंदे ने तुसीं अपने बच्चे शाम तो बाद भी भेजो ते ओह फिर भी इत्थे हाजर अर्ज करना चाह रहा मुसलमान नु हजरत इमाम आली मुकाम दे नाना पाक नु मानने वालो मेरे मदनी करीम माका दा कलमा पढ़ने वालो मेरे मुबरे सादक नबी नाल मुहब्बत दा इजहार करने वालो अर्ज करना चाह रहा मैं अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा नु मानने वालो मेरे मदनी करीम माका दा कलमा पढ़ने वालो माँ जाग दे काजल वाले आलम नशा दे सीने वाले हलीमा दे राज दुलारे अहमद मुजतबा मुहम्मद मुस्तफा नु मानने वालो मेरे मदनी करीम माका दा कलमा पढ़ने वालो अर्ज करना चाह रहा मैं खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान मेरे नबी ने फरमाया तड़ चो बेहतरीन होए जड़ा कुरान सिखदा ते वल्ला माहू जड़ा सिखांदा है एदा मतलब है तुसी कितने खुश नसीब जे तड़े बच्चे कुरान सीखण वास्ते आंदे पैणे अल्लाह दा कुरान आंदा है अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रईब फी हुदल्लिल मुत्तकीन अल्लाह पाक दा कुरान आंदा है एक कुरान होवे जिदे विच कोई शक नहीं ला रैब किताब है इहदे ते शक करन वाला कयामत तक जनाबे आला दुनिया दे उत्ते ना मुराद रहेगा कुरान अज भी सच्चा है कुरान कल भी सच्चा है ते कुरान कयामत तक सच्चा है इत्थे एक मसला भी सुन लो कुरान दी कसम उठान लगे हाँ करोड़ वरा सोचिया करे अल्लाह दा कलाम है ये मखलूक दा कलाम नहीं हजरत इमाम अहमद इब्ने हंबल नू वक्त दे बादशाह ने कहा ए मखलूक ए दा कलाम है कहे अल्लाह दा कलाम नहीं गाओ इमाम अहमद कहंदे ने मर सकदा मैं अल्लाह दे बैठे जे ध्यान करो बेटा उधर ना हलाया जे इधर हो जाओ थोड़ा जिहा तुहानू चूने लड़न लग पैणे मैनू पता है इधर हो जो थोड़ा जा अर्ज करना चाह रहा मैं मेरिया भैणा भी ध्यान ना सुनन मेरे वीर भी ध्यान ना सुनन इत्थे गाह हो जाओ अगे दरिया वगदा ओदे लागे भज भज जांदे अर्ज करना चाह रहा अल्लाह ताड़ी उम्र च बरकत फरमाए किन्ने बैठे जे ईमान ताज़ा वे मैं ते सदके जावां तानू बड़ी मुहब्बत ना मेरे बच्चे आए ने सारे पढ़दे ने बच्चे इत्थे इन्हां दे वालिदैन भी आए ने मैं मसला समझाउण वास्ते आया है अज घरां च बरकतां क्यों नहीं गईआं अज घरां च मामले क्यों उल्ट हो गए जरा बारिश ना पैणी लोकां सदका करना लोकां दलिए वंडणे लोकां नमाज़े इस्तिस्का पढ़नी हुण कोई नमाज नहीं पढ़ दे कोई दुआ नहीं कर दे कोई मैदान च नहीं निकल देना अल्लाह अकबर अल्लाह रब रहमतां बरकतां ठा लैंदा जिथे नीयतां दे विच खोट होवे वो चुगा खैर नाल नहीं वसदा जिथे विच भरावां दे फोट होवे रब कदी भी नहीं उत्थे कर्म करदा जिथे वसदा नित दा सोट होवे रब कदी भी नहीं उत्थे कर्म करदा जिथे वसदा नित दा ਫੋਟੋਵੇ ਉਸ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਨਫਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿੱਥੇ ਗੱਲ ਗੱਲ ਨਾਲ ਚੋਟ ਹੋਵੇ ਵੀਰਾ ਨੌਵਾਂ ਇੱਜ਼ਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ ਬੰਦੇ ਹਰ ਕੰਮ 'ਤੇ ਨੋਕਾ ਟੋਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਇੱਜ਼ਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹਰ ਕੰਮ 'ਚ ਬੰਦੇ ਨੋਕਾ ਟੋਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਨੋਕਾ ਟੋਕੀ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ 'ਚੋਂ ਅੱਲਾ ਅਸਰ ਮਕਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਜ਼ਬਾਨਾਂ 'ਚੋਂ ਅਸਰ ਮਕਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਮੌਲਵੀ ਸਿਰਫ ਨੋਕਾ ਟੋਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕੌਮ ਦਾ ਰੱਬ ਹੈ ਉਹਨੇ ਡੱਕਣਾ ਹੈ ਪੁੱਤਰਵਾ
गल चंगी जे आ मंदी जे आ डंडी जन्नत नू जांदी है डंडी दोजख नू जांदी जे इहदिन सिरात अल मुस्तकीम वो सिराते मुस्तकीम दा रस्ता दसदा इन्हां लोकां नू मैं जुमला कहांगा आह मन लै कुरान दा कहना जे तू जन्नत विच घर लैन। अच्छा भई तुसी भी कयामत नू विच मेरे वाली लैन च खलोना है ना कल्ला असां भी कहा सी लोकां नू कुरान मन लो अपने एक एक बच्चे नू पढ़ाया करो। चलो जी उत्थे पढ़न जाना है नासर मदनी साहब ने मदरसा बनाया है उत्थे तुसां पढ़न जाना पुत्रो ते कारी अहमद साहब एम ए पढ़े ए बच्चा आलम है छोटी उम्र चला ने इनू इलम बड़ा दे दिता है बड़े ही कोर्स किए ने इस बच्चे ने ते ताड़े कोल 24 घंटे ने ड्यूटी ला ली है और अल्लाह दे फजल ना इंशाला असा इहदा विआह भी करना है ते मुलवानी लियानी है ये बच्चे पढ़ाएगा और साड़ियां बच्चियां पढ़ाएगी कहो इंशाला वे तुहानू तनखा नहीं देनी पैंदी बोलो सही है ये काम ताड़े कोल भारा है। अल्लाह अकबर अल्लाह जिन्हें बैठे जे गल समझाना चाहना है मैं इंशाला उम्मीद रखना है अज 50-60 बच्चे माशाला मैनू इन्हें सेंड की वीडियो पूरा मदरसा हाल भरिया और मैनू बड़ी खुशी हुई और मेरी वालदा मोहतरमा अज मैनू कह रही थी मैनू भी अज नाल लैके चल मैं क्या अम्मा जी दिने इंशाला तानू किस दिन लैके चलांगे वेखो ना किड्डी खुश नसीब माँ है जिदे पुत्र दे हाथ दा बूटा लगा है ते अज इन्ने बंदे इस छत ते बैठे हुए ने। अल्लाह सेहत वाली जिंदगी अता फरमाए अज जिन्ने तुसी आए जे ना मैं तुहाडे कोल इंशाला आउंदा ही जांदा रहना है स्पीकर भी आ गए ने हुण उतले स्पीकर भी मैं लवा देने ने लिया के ते मैं जदों आना करना है ते उदों दर्स देना करना है पर मैं चाहना तुसी अपने बच्चे इत्थे भेजिया करो जिवें जिवें बच्चे वधन गए आपां उस्ताद होर रख लवांगे बच्चे पढ़ते रहनगे कयामत तक सवाब मिलू। अक्सर मस्जिदां मदरसियां च रौले तनखा दे रहिंदे ने तनखा इकट्ठी नहीं हुई ते मौलवी भज जांदे ने ते अल्लाह दे फज़ल नाल तुहानू इन्हां दी तनखा दा कोई फिक्र नहीं सिर्फ अपने बच्चे भेजने ने इन्हां नू इंशाला तो नींदी तलीम लभेगी सुनिया जे ते आन इन्ने मेरे यार बेली आए जे एक बीबी फौत हो गई ओदे जनाब जी कफन चोर पै गया कब्रस्तान नू ते कोर चोरा ते कबरां भी ना बख्शियां जनाजियां च जेबां कट लैंदे ने मस्जिदां च जुमियां च लोकां दियां जेबां कट लैंदे ने खाने काबे च लोकी जेबां कट लैंदे ने गलियां बाजारां च जेबां कटियां जांदियां ने हुण ते अल्लाह माफ करे जुमा पढ़ के निकलन हज़ार दा नोट पिया होवे ना उत्ते पैर रख लेंदे ने तेनू की होया मेरा पैर सौं गया ये नहीं पता ईमान सौं गया हज़ार ते मान गवा जांदे ने हज़ार ते मान गवा जांदे ने मेरिया पैणा भी ध्यान ना सुनन मेरे वीर भी ध्यान ना सुनन कितने बैठे जे लफ्ज़ सुनन वाला है मैं बड़ा खुश हाँ अज ताड़े ते वेखो ना अल्लाह पाक ने तानू भेजिया है इत्थे दीन सुनन वास्ते ते मैं मसले भी वो बयान कर रहा जिहदे नाल तानू फायदा होवे ताड़े घरां च पैगाम पहुँचे आ सुनिया जे ध्यान ना जिहड़े कुरान ना दिल जोड़ लेंदे अल्लाह रसूल ना दिल जोड़ लेंदे उन्हां दी फिर शान की है। तुसीं आंदे जे कबरां वाले पैने इन्हां नूं बिगाड़ पै जाणगे कबरां फोलणगे जिन्हां ने कुछ कीता होवे उन्हां दियां कबरां दियां वी अल्लाह पास्तां करदा है। ये बीबी फौत हो गई ये बीबी बड़ी कुरान पढ़ांदी सी पिंड विच ये बीबी अल्लाह दा दीन सिखांदी सी ते इहदी कबर नूं कफन चोर पै गए सुनिया जे ध्यान नाल मसला इहदी कबर नूं कफन चोर पै गए ते चोरां ने कबर फोलनी शुरू करती। अल्लाह अकबर अल्लाह मेरी तौबा हालांकि कबर फोलना मना है कबर का पर्दा जार करना मना में और एक मसला होर सुन लो मेरे आवीर कि मुसलमान मकता वाला है लोग साड़ भी देंगे ने लोग रोड भी देंगे ने पर मुसलमान की मैयत कि शान है चार भरा मोडे ते चुके ना ते जाके कब्रस्तान च बिस्मिल्ला करके लाने ते एक गल याद रखी मोडा भज के दया कर मेरे नबी नू मानने वालो जड़ा बंदा एक कदम मोडा चल के दे
दिता है। एक कदम ते अल्लाह एक कबीरा गुनाह माफ़ करता है, फिर दूसरे कदम ते दूसरा कबीरा गुनाह माफ, फिर तीसरे कदम ते तीसरा कबीरा गुनाह माफ, फिर चौथे कदम ते चौथा कबीरा गुनाह माफ। जिहड़ा बंदा एक पावे नाल दस कदम चलता है, उस वेले पिछे भी ना हटिया कर, दस कदम की लांघ भर के पिछा हटिया कर। मेरे नबी फरमाते ने इहदे दस कबीरा गुनाह माफ हुंदे ने। जे खब्बे पासे पावे नूं पहलां दी मोढा देवे, फिर दस कदम चले, फिर फरमाया इहदे दस कबीरा गुनाह माफ। जे पिछले पावे नाल दस कदम चले, फिर इहदे होर दस कबीरा गुनाह माफ। जे चौथे पावे नाल दस कदम चले, फिर इहदे चाली कबीरा गुनाह माफ हो जांदे ने। जनाजे नाल भज के जाया कर, जनाजे नाल जाया कर, पता नहीं किहड़े वाले आवाज वज जानी है। एक दिन तेरा मेरा भी बुलावा जाना है, कर याद कब्र दियां कंधां नूं, रख याद कफन दियां बंदां नूं, छड जाना ही जन फरजंदां नूं, फानी चंद दिन जग ते पुत्र रोंदे रहणगे, तियां रोंदियां रहणगियां, बू इक वार बोलते सही, मां कवे किवे बच्चे मैं तेरी जंजे चलना सी, वे जवाना बोलते सही ना। अज हाफजा बाद अठा भरावां दा कलोता भरा मोटरसाइकिल ते निकलिया, एक्सीडेंट होया ते फौत हो गया, उहदे बाप नूं किसे खबर दित्ती तेरा मुंडा मोटरसाइकिल चों अज के मन जी मर गया है, ते बाप नूं दिल दा अटैक होया, बाप वी अल्लाह नूं प्यारा हो गया, पता नहीं किहड़े वेले किथे बुलावे आ जाने ने। कर याद कब्र दियां कंधां, ओह कई वार वेख्या ही, ओए मावां हार पा के काने बन के सेरे ला दे दिया, कवारे पुत्र मर जावन, हाय हाय मैं जुमला कवाना, इत्थे चन मनवर सूरतां देंदे कबरी पाओ, इत्थे रंडियां होन सुहागना अजे मनो नी लथा चाओ, इत्थे गाने बनन वालियां मारन रो रो टाओ, इत्थे बंदे आओ परौना तू आया, परौणियां नूं जाना पैंदा है, इत्थे किसे वी ना पक्का डेरा लाया, इस दिल नूं मैं बड़ा समझाया, एना हथा नाल कुनबा दफनाया, परौणियां नूं जाना पैंदा है। पुछी उन्हां मावां कोलों उन्हां दा की हाल है, टुर गया जिन्ना कोलों सिरां दा ताजे, पुछी उन्हां मावां कोलों उन्हां दा की हाल है, मुर गया जिन्हां कोलों पलेठी दा जवान है, उन्हां मावां वी दुख सीने लाया, परौणियां नूं जाना पैंदा है। भाई असन नंबरदार फौत कीते जाए ना, पुछिया करना अजे मंजी कबरां नूं नहीं जांदी, अगले देगां दे ढक्कण खोल देंदे ने, आ किन्ने बैठे जे बच्चे रोंदे रहिंदे ने, मावां रोंदियां रहिंदियां, बाप रोंदे रहिंदे ने, ओ मेरे आवीरां मापिआं नूं दुख ना देवी ना, औलाद दे दुख कदों मापिआं तों बर्दाश्त हुंदे ने, इत्थे जिंदा ही कबरी पहुंच जांदे ने ना। वीरा चरस ना पिया कर, शराब ना पिया कर, पाउडर ना पिया कर, सिगटां ना पिया कर, तेरे मापिआं ने बड़ियां मेहनतां नाल तैनूं पालिआ ई, हेरा फेरियां ना लाया कर, अपनी कबर नूं याद रखिआ कर, ते वेखना वीरा इक दिन वीरा आना ई तेरे मेरे प्यारिया ने तेनू हसदे वसदे शहर विचों उजड़िया दे शहर विच छड आना है, जिथे ना वीरा कोई बेली ते ना कोई सज्जन, ना मित्र ते ना कोई अपना ते ना कोई बिगाना है, उत्थे अपने अमलां दे हिसाब आने ने, वह मिट्टियां पा के अगलिया ने तुर पैना है, तेरियां कबरां छड के आ जाना है। अल्लाह जानदा उतो बंदर सूरां ने लंघ जाना है, खोतिया घोड़िया ने लंघ जाना है, तेरिया कबरां तो बिले लंघ
जाएंगे, कुत्ते लंघ जाएंगे, वो जंगल में कल्ला ही पिया होएगा। आज वीरा तकरीर पल्ले बन के लैके जानी हूँ, कब्र में कल्या जाना ही, अंधेरा बड़ा ही, सप बड़े ने, ठूए बड़े ने, इत्थे खर्चे बना के लैके जाई। कुरान तेरा दीवा बन जाए, नमाज तेरा दीवा बन जाए, जिक्र अज़कार तेरा दीवा बन जाए, शरीयत दियां हद्दां लैके जाई। उत्थे अपने आने कम नहीं आना, बगाने आने कम नहीं आना, तेरे यार बेली तेरे सारे इत्थे छड़ जाएंगे। अज नासर मदनी आया है तेरे कोट अमृतसरिया दे विच, ओए मेरे आवीर आओ, अज मता सिंह तो आने वाले आओ, भीम के तो आने वाले आ, वीरम तो आने वाले आओ, ओ मेरे आवीरा चाड़ के तो आने वाले आओ, खोदियां दे आबासियां, ओए डेरा मल्ला सिंह दे आबासी आओ, कल बड़ी वड्डी है जरा समझी, भीम के दे रहन वाले आओ, वीरम दे रहन वाले आओ, बालम दे रहन वाले आओ, कल बड़ी वड्डी है जे पल्ले बन ले, मेरा ते अपना दिल हिल गया है ना, ऐ दुनिया रंगली है, पता नहीं किड़े वाले वाज वाज जानी है, ऐ मसला जरा समझाना ते आन दे नाल, नाल समझाना चाहना सा, अल्लाह जानदा है, बड़ी वड्डी गल समझाउन लगा पल्ले बनिया जे, एदी कबर विच चोर पै गए, हुण कबरां नूं चोर की पैंदे ने, उहदे कोल किहड़ा सोना हुंदा, मुरदे कोल किहड़े पैसे हुंदे ने, इह कफन चोर है, इहने कबर नूं सन ला ली, विच खलो के जनाजा भी पड़े है, बोलो विच खलो के, इन्हें बेच खलो के जनाजा भी पड़िया है, ते जनाजा पढ़ के लोग चले गए, इन्हें कबर ते निशान ला दिता, ते रात दे अंधेरे बेच कब्रस्तान पहुँचा, इन्हें बीबी दी कबर नू सन लाउणी शुरू कर दिते, जेड़े वाले कबर पुटदा जा रहा है, पुटदा जा रहा है, इन्हें वेख्या ना स्लैब दे नेड़े पहुँचा, विचों नूर दियां छुआवां निकलदियां पईयां ने, आंदा कबर ते किसे नेक औरत दी जाप दीए, विचों नूर दियां लाटां निकलदियां पईयां ने, अल्लाह दा वादा है, कबर दे उत्ते दीवा बालिया गल नहीं बननी, दीवे विच बाल के आई, ऐथे कबर दे उत्ते दीवे बालन दा कोई फायदा नहीं, ना अग ना बालिया कर, कबर ते मोमबत्ती ना लाया कर, अगरबत्ती ना लाया कर, कबर ते अग नहीं बालनी, अल्लाह पाक दे नबी फरमांदे ने, बल्कि कबर तो बचन दी दुआ मंगनी है, अल्लाह कबर ते ठंडियां छावां रखे, जंती लबास रख देवे, कहो इंशाल्लाह। अज जिन्ने आए जे ना, अज सारे बोलो उच्ची कहो इंशाल्लाह। ते कबर किवें रोशन हुंदी है, मसला सुनिया जी, कबर किवें रोशन हुंदी, यानी पहली नूं मस्जिद दा बिल आया होवे ते की करना है, मौलवी मस्जिद च मिंबर ते लान करे, हजरात मस्जिद का बिल आया है ते तू की करना है, मौला अली पाक शेरे खुदा कहंदे ने, मैं मस्जिद नबी तो गुजरिया ना, जेड़ी मस्जिद तेरे पैगंबर दी, उच्ची कहो सुभान अल्लाह। यार अपने नबी नाल तुहानू इन्ना ही प्यार, फिर उच्ची कहो सुभान अल्लाह। मेरे अजने मेरे बच्चे बैठे ने तालब इलम सारे पढ़ने, जेड़ी मस्जिद तेरे पैगंबर दी। अच्छा एक मैं तुहानू दसा, जलसे मैं रोज़ करना है, कभी किते जाना है, राती मैं शरकपुर रोड ते, सर शरकपुर शरीफ तो भी अगे, पर जेड़ा अज मैनू मज़ा आ रहा ना, कल नहीं आया, हालां उन्हें मैनू राती उतो लाख रुपया दिता है, ते इत्थे इत्थे क्यों मज़ा आ रहा है, इत्थे मैं अपने हाथ नाल बनाया है, आ मिस्त्री साहब बैठे ने इटा लाउंदे ने, इत्थे इन्हां नूं पुछो, मैं एक दिन भी नहीं कदी कहा कि मौलवी जी तुसी काम किन्ना कु कीता है, क्या कदी जिन्नियां इटा लाजन ठीक है। अच्छा मैनू बंदे कई कह लेंदे ने, यार इन्ने कु काम दे विच इन्नी दिहाड़ी लग गई, ते मैं मसला की दिल च रखिया है, जिन्ने पैसे बहुते मेरे इत्थे लगणगे, नेकियां बहुतियां मिलणगियां, अल्लाह की कसमें मैं इतने 10-20 हज़ार इन्होंने पुछो 30-30 हज़ार एक दिन खर्च करके जाना ना, आ निका जहाँ स्टोर बनाऊंदे लाख रुपया लग गया, 30 हज़ार स्लैपा ही आ गई, तो गल की है 4 हज़ार टेक एक दीवार ते लग गई, मिस्त्री साहब बैठे लाई, अल्लाह अगले दिन ही दे देंदा है, तो जे मैं गिनती च पै जा भी कल वाले भी मेरे को रहन, अज वाले भी मेरे को रहन, तो मैं बादशाह बन जाना, नहीं अरबपतियां दी भी कबर है,
खरबपतियां ली कबर राती लखपति दिने कुछ भी नहीं राती अरबपति दिने कुछ भी नहीं रात आ नंबरदार दा बाप पंजा कमावां दा मालक सी चालियां कमावां दा मालक अज कबर च पिया है इन्हां सारिया भरा मोहम्मद हसैन जुल्फकार हसन नंबरदार जगह वंडी गई है ते फैल उन्हां च जगह वंडी गई है अल्लाह जानदा वे गल सुनिया जे ध्यान नाल हर एक ने वंडी वंडी जानी है लादां वादियां जानियां जगह घटदी जानी है किसी ने नाल नहीं खलना ना वेखो अरबपति ते वीरा दिने कख भी नहीं राती लखपति दिने कुछ भी नहीं राती वजीरे आजम दिने कुछ भी नहीं राती सदर साहब दिने कुछ और दुबई का मालक सुनिया जे बुर्ज खलीफा दुनिया की सब तो वड्डी बिल्डिंग बनाई बुर्ज खलीफा का नाँ रखिया एक दिन मर गया ना पूरी दुनिया ते रेगिस्तान च रेत ताडे भी रेत है ना इत रेत दे टिलियां ते वीरा उन्हें मल खड़े करते बिल्डगा उन्हें जो मौत आई ओदी कबर दे नाल ओदी तस्वीर लाई बुर्ज खलीफा दी एक पासे मिट्टी दी ढेरी ते एक पासे दुनिया दी सब दी वड्डी इमारत ते मिट्टी विच पिया है एक दिन जाना ही जाना है पर बंदे दी गिनती नहीं पूरी हो सकती कायनात दे सरदार नबी फरमांदे ने एक बंदा आया आंदा सोनिया तौल कर लिया ते मौला करीम दे महबूब असी पूरा करने पूरा ही नहीं हुंदा तड़ा करने पूरा ही नहीं हुंदा सियाबा आंदे ने ओ सियाबी आंदा सोनिया असा पा पा के वजन मार के तड़ा ही पूरा नहीं हुंदा आप फरमांदे तड़ा किहदा कीता है आंदे सोनिया एक हड्डी दा कीता है कायनात दे सरदार नबी मौका टैम जो ना जाने ओ खतीब कादा है जेड़ा मर्ज ना दसे ओ तबीब कादा है जेड़ा दिला च ना वसे ओ हबीब कादा है मेरे नबी समझ गए आप दना वायु अल्लमुल किताब वल हिकमा मेरे नबी नु अल्लाह ने दनाई भी दिती ते हिकमत भी दिती है जिन्हें बैठे जे वड्डियां च बह के चगल ना मारिया करो कि वड्डियां नू की पता है जिते सियाना बंदा बैठा होवे उहदा मशवरा ले लिया करो उच्ची बोलो उहदा मशवरा ओए वड्डे बंदे दी उम्र तड़ तो बहुती तजर्बा तड़ तो बहुता हुंदा है आ सुन मेरे नबी फरमांदे ने मुठ मिट्टी दी लियाओ आपने मिट्टी भरी नंबरदारा च फड़ के ना वो हड्डी ते पा दित्ती ते उहदा तड़ा पूरा हो गया सियाबां दे सोहणिया हैरान दी गल असी मर के थां ते ते तड़ा ही पूरा है आप फरमांदे ने मैं समझ गया साहे हड्डी किसे बंदे दी ए ते इहदे ते मिट्टी पवेगी ते इहदा लालच खत्म होएगा बंदे दा लालच उदों मुकदा जदों उत्ते मुठ मिट्टी दी पै जांदी आज कितने मुसलमान ने जड़े इस दुनिया दी लालच मगर लग के जोड़ बच्चा जोड़ लाख ते करोड़ तेरे खान वाले होर तेरे पाउण वाले होर तेरे पैना ते भरा बह के करनगे सलाह तेरी बीवी दा नकाह किधरे होर दे पढ़ाउणगे मेरे वीरा तेरा की बनेगा ना वो बीबी दे कफन दे नेड़े पहुँचदा इहदियां सलाबां निकलदियां पईआं ने सलाब जी कफन चोर रात सन ला के इन्हें इस बीबी की कबर फोल ली इतों गल चली सी ये कबर दियाँ स्लैपा पुटिया ना ते विचों रोशनी नूर निकलता पिया है आ सुनिया जे ध्यान नाल नबी पाक फरमांदे ने अल्लाह कबर रोशन कर देंदा है जड़ा बंदा अल्लाह का प्यारा हुंदा है ओदे हनेरे मुक जांदे ने कबर कहंदी है मेरे विच सप ठूमे जहरी तू बिन तरिया कनावी मैं विच फर्श फरोश ना कोई तू फर्श बनावी मेरा मैं विच कुप हनेरा हनेरा तू दीवा पाओ ले लियावी मैं विच दिल परचा ना कोई साथी नाल लियावी अच्छा भी इत्थे भी एक मसला दसां अल्लाह दे नबी फरमांदे ने जदों बंदे नू नप देंदे ने
मिट्टी पा के पिछा तुरन लग देने। अल्लाह कहते ने इनू कन दवो, मुरदा सुनन लग पैंदा है। अल्लाह सुनावे तो मुरदा सुनदा है, उंज मुरदा ना सुनदा है ना वेखदा है, ना मुरदा वेख सकदा ना बोल सकदा है, ना तेरिया मेरिया मुरादा पूरिया कर सकदा है, ना हाजतां पूरिया कर सकदा है। हाजत रवा अल्लाह है, मुश्किल कुशा अल्लाह है, गरीब नवाज अल्लाह है, लजपाल अल्लाह है, दस्तगीर अल्लाह है। मौला अली पाक ने जिथे भी अल्लाह नूं पुकारिया है, अल्लाह ने अपने अली दी कंड नहीं लगन दिती। हर मुश्किल च अल्लाह नूं पुकार। लोको अपने बनाया नहीं जे गल बन दी, अल्लाह सोने दे करम नाल गल बन दी, अल्लाह सोने दे करम नाल गल बन दी। दुनिया दे अगे एवें अथरू अगाओ ना, सजन बगैर दर्द किसे नू सुनाओ ना, दुख किसे नू सुनाया नहीं जे गल बन दी, अल्लाह सोने दे करम नाल गल बन दी। सारे कवाई पाओ अल्लाह सोने दे करम नाल। अल्लाह जिन्हें बोल देने रहमत दा मीह पा दे, जिन्हों मीह दी लोड़ उच्ची आमीन कवे। अल्लाह तेरे बंदे तेरी नीली छत थले बैठे ही, तेरा जाना कख नहीं साडा सौर जाना ही। अल्लाह जे मीह ना पाया साडा रहना कख नहीं, जमीन पानी थले लै गई है, बोर बेंदे जा रहे ने। ए बेनियाज रब्बा अरशां वालिया, कायनात दे सरदार नबी दा कलमा पढ़न वालिया, मेरे आ सोनिया रल के आमीन कवी। अरशां वालिया तेरे बंदियां नूं मीह दी लोड़ है, अल्लाह मीह पा दे। कहो यार आमीन कहो। अल्लाह तेरे बंदियां नूं मीह दी लोड़ी, मीह पा दे। पर सुन जरा ध्यान नाल, मैं लफ्ज़ कहना चाहना, सजदे पै जिया कर, दो रखता पढ़ के अल्लाह कोल मंगया कर। अल्लाह पाक देंदा है, सुनिया दे उत्ते उहदा वादा है। सुन ला ध्यान नाल, अज मंग लै जो कुछ चाहना है। शेर सुनना फिर कहो सुभान अल्लाह। आज मांग लै जो कुछ चाहना है। मेरे बेली पीछे बैठे ने और बड़े माशाल्लाह सोल मेरे बेली ने, पिछों आवाज नहीं आती, ताड़ी आवाज मैनू इंज वजे जिमें अमतरा शबाशरी पेट्रोल नू वजा है। हुण ते पेट्रोल 210 तो टप गया। अल्लाह अल्लाह गरीबां दी मदद फरमा। सारे आमीन कहो। हुण फिटर इंजन चलाने औखे हो गए, और डीजल बड़ा महंगा, पेट्रोल बड़ा महंगा, फिर आंदे ने मौलवी पैसे लेंदे ने, मर जा ही पानी ना गड्डी चलाइए। सानू आंदे ने पैसे लेंदे ने, क्या भी पानी ना गड्डी चलदी? बोलो। एक बंदे ने पानी ना गड्डी चलाई, हुकूमत ने फड़ के अंदर देता, मर जा साड़ी ठगी खत्म कर लगा, उन्हूं अंदर देता, उन्हें पानी ना गड्डी चला दी। बोलो भी कितना चलाई है, हम लैन ना तुर पे जो उन्हें बनाने वाला ही अंदर देता है। योजी गड्डी कितने आते हैं मार्केट? अल्लाह हम पेट्रोल पंपा वाले रात दे अल्लाह जानता है, सुनिया जे पेट्रोल पंपा वाले होए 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 होए, अल्लाह जानता जिद को लख लीटर पेट्रोल पिया है ना, उन्होंने 25 लाख रुपया एकड़ा बचिया, 30 लाख एकड़ा बचिया, 30 एकड़ा बचिया, 30 एकड़ा बचे। हुण जिहदे कोल 10 लाख लीटर पिया होवे, रातों रात अमीर हो गए। तो हर मोटरसाइकिल वाले बेचारे आंदे ने यार चाबी दई, भाई ये मजाक बंद दे। हुण मोटरसाइकिल वाले किसी नूं चाबी नहीं फड़ाउंदे, ओह आंदे भाई पेट्रोल बड़ा महंगा है। अगे आंदे सी दई जरा एक मिनट च आया, तो सारा मालम फिर के आ जाते ही, वीरम फिर के आ जाते सी। बोलो आ कच्ची कोठी धालिया वाली चौकी फिर के आ जाते ही। हूँ अगले आते हैं यार दही है, मैं फीटर से फेरा मारा वा ना, पाई ये मजाक बंद। वो बोलो ये मजाक बंद हो। मोटरसाइकिल कोई किसी नहीं फड़ा, आंदा भाई पेट्रोल बड़ा महंगा है। अल्लाह ना कोई ला नहीं जाता किसी को, कोई कहे ना मैंने उत्थे लाया, उन्होंने कह भाई मेरे को किराया ले ला, तू रक्शे चले जा, एक तेन छड़न जावा, एक वापस आवा, मेरा तो किराया डबल लग जाना, तू जा वार दही मेरे को ले ला। अल्लाह मेरा एक यार मौलवी है, उन्हें मैनू गल सुनाई, आंदा भी कश्मीर वेच मौलवी नू लैन आ गए, उन्हें कहा भी तुहानू कश्मीर ले जाना तकरीर वास्ते,
उन्हें कहा भाई गड्डी लैओ छड़ भी जाओ तो लै भी जाओ, मैं गड्डी करा के आवा तुसी मैनू उत्थे आउन लगे किराए ना पूरा दवो, मैनू लैनिया दी देनिया पै जाण। पहले मौलवी बड़े सियाने हुंदे सी, लोकी कर लैंदे ने दा दप्पा, वह ना चले गए उन्हें सारी गड्डी च ना मौलवी पाउंदे गए, पहले कसूरों पाया फिर गुजरालों पाया फिर होर कितों पाया, पाउंदे पाउंदे कश्मीर लै गए। तो होया इंज ही वापसी तो उन्हें आख्या किराया फड़ो तो आपे ही जाओ, उदो तो तेल भी सस्ते होंगे तो हम तो तेल ही बड़े महंगे। वो मौलवी साहब इन्होंने गल सुना हसन, अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए हत, कहो आमीन कहो हत। अल्लाह जिन्हें बैठे जे मैनू नेरे च नज़र नहीं आते तुसी, पर अल्लाह ताड़ा बैठना कबूल फरमाए, सुनिया जे ते आना बड़ा वड्डा जुमला है, मेरिया भैन भी ते आना सुनन, मेरे वीर भी ते आना सुनन, जिन्हें बैठे जे लफ़ सुन वाला है, अल्लाह नू पुकारिया कर उनू सजदे करिया कर, वस जुद वक्त रिब अल्लाह दे करीब होना ही ते सजदे करिया करना, सजदे करन वाला अल्लाह नू बड़ा प्यारा लगता है। वो रोज़ आंदा है अज मंग लै जो कुछ चाहना आए, तेरा रब हां क्यों शर्माना है, बुए गैरा दे क्यों जाना है, मेरे मिलने नू लगदा कराया नहीं, मैं कु दूर महल बनाया नहीं। मौलवी सदेगा किराया लगेगा, बोलो मौलवी सदेगा किराया लगेगा, मुफ्ती सदेगा किराया लगेगा, मनाजर सदेगा किराया लगेगा, बोलो नकाह पढ़ाइए किराया लगता है, नकाह पढ़ाइए खर्चा लगता वे ना। अल्लाह अकबर, आ साडे कोर्ट का मौलवी, मैं असल नंबरदार हूँ नकाह पढ़ा आया, उन्हें खरे खबर डाती नासर मदनी खरे पैसे लै गया, मैं उन्होंने कहा मैं कोई नहीं लिया तफैल को तू आप ही ले ला, आ तफैल जीवदा जा, उन्होंने फिक्र पै गई घरें बदरी इतने दायरा बनाया, वो मेरे पैसे लाई, मैं तेरे पैसे करने की है, मैं करोड़ इतने लाता है, मैं तेरा हजार दो, वो तफैल भी मेरे को सीधा बड़ा है, उन्हें जेब च हजार कट के दिता लै नकाह दा ले ला, इतने बैठा तफैल है कि नहीं हदे है, बैठा है बैठा है तफैल, हजार रुपया ने उन्होंने दिता, मैं तो इस कोर्ट से कुछ नहीं लेंदा, मैं तेरे को सिर्फ दवावान लैन आना है, जे दे दोगे तो भला होवे, जे ना दवो तो फिर भी भला होवे, पर असी आने इस कट्टे विच अल्लाह दे दीन वास्ते, उहदा दीन आम हो जाए, उहदे नबी का दीन आम हो जाए, उंज जिन्ने बैठे जे कल बड़ी वड्डी है, इस इलाके दे बंदे कोलों सोभा लैनी बड़ी औखी जे, हुण गुस्सा ना करिया जे, क्योंकि इत्थे कीड़े बड़े पौंदे ने, आ ते मेरे यार ने हसन नंबरदार उनी, ते मैं दिल ला के इत्थे आ जाना है, अल्लाह दी कसमे तुसी जिन्ने बैठे जे, कई बार दो दो महीने मैं इत्थे नहीं आउंदा, मेरे को टाइम ही नहीं हुंदा, ते मैं आउंना वे सिर्फ अल्लाह दे दीन वास्ते, किस इलाके च बच्चे पढ़न, आ छे साल हो गए ने भाई यासीन इत्थे रह रहा है, बाबा जानी भी चार पाँच साल तो रह रहा है, मैं चाहना जिहड़े इत्थे रहन किसी की चुगली ना करन, किसी के कान च सुनन ना सुनाउन ना, ते अल्लाह दा दीन सीखन ते सिखाउन, इत्थे बह के अपनी जिंदगी दे दिन पूरे करन, चुगली करन वाला इंजे जिवें मरे भरा दा गोश्त खांदा है, जिथों दी गल होवे उत्थे ही छड्डो, ना बतान लाया कर, ना किसे दियां करदार कशियां करया कर, आ सुनिया जे ते आन गल बड़ी वड्डी है, सुनिया जे ते आन, अल्लाह अकबर अल्लाह, मेरे आवीरा हुई ते आन गल सुन लाना, ये दीन किवें फैलना वे, मैं लफ्ज़ समझाना चाहना जिन्हें मेरे चन बैठे, अज वादा कर दीवा उत्ते नहीं बालना, कबर विच बाल के ले जाना है, दीवा अमला दा बलना है, उच्ची बोलो किदा बलना है, आ जिन्हें तुसी आए जे अमल कट्ठे हो रहे ने, आ मेरे समेत जिन्हें तुसी बैठे नेकियां खट रहे, ओदी याद च बैठे हाँ, ओदी नीली छत तले बैठे हाँ, और इस टाइम मैं लिख के दे सकदा है तुहाडे नाल बहुते इत्थे फरिश्ते बैठे हुए, अल्लाह दी रहमत दे फरिश्ते उतरे, कभी इन्नी गर्मी च घर कला बह सकदा पखे तो बिना, आ तुसी बैठे जे इत्थे, ये किहदी रहमत नाल बैठे जे, नहीं तो इन्नी गर्मी च पखे तो बिना बैठे नहीं जाता, आ मैनू तुसी पखा लाता है, हुण कोई ये ना आखे मौलवी अरश तो उतरिया सानू नहीं लग दिता, मैं ते वीरा इस वास्ते पखा लवाया है, मौलवी कौम बड़ी सोल हुंदी है, मैनू पखा ना लगा होवे पसीना आना सी, मेरे को तकरीर नहीं सी होनी,
अल्लाह ताड़ी उम्र च बरकत में मेरा यार आंदा असी पक्के अगे पैंदे नहीं इहनू ही जिमीदार कहंदे ने। जिमीदार ते सप्पां दीआं सिरियां मिद के रिज़क कमांदा है उहनू पक्खे नाल उंज जे वैसे पक्खे नाल जांदा जे काम करना होवे अतफैल जिन्ना अल्लाह जानदा मझां चारदा इहनू ते फिर बैटरी वाला पक्खा लक ना बनना पैणा। अतफैल कदी ऐनू जांदा है कदी ऐनू जांदा है मैं वेख्या कदी उस नूं जांदा इंज नूं जांदा है। अच्छा इहनू कोई काम नहीं इहदा बच्चा तनवीर आंदा कुछ ना कर घर बह जा ये फिर भी भजा फिरदा रहिंदा। अल्लाह इहदे पुत्तर दी उम्र च बरकत पाए कहो आमीन कहो यार। अल्लाह तुसीं जिन्ने आए जे सारे दरां दा दर छड़ा के अल्लाह अपने दर दा फकीर बना लिया सारे आमीन कहो आमीन। अच्छा कईयां दी आमीन ते भी टैक्स है फिर कहो आमीन। ताडे आमीन क्या किसी बंदे की मुताजगी मुक जाए तो सौदा महंगा है। आ किन्ने मेरे भरा बैठे ने सामने अल्लाह ताड़ी उम्र च बरकत फरमाए मैं सलूट करना है उत्थी गल लियानी सी जरा सुनिया जे ध्यान नाल। अल्लाह पाक दा वादा ना मेरे मिलने नू लगदा कराया नहीं। एक बंदे तलाक देती ते सुलह वास्ते फतवा मंगदा फिरे ते मेरे को हजरत साहब आ गया ते आंदा मौलवी फतवा लैना है मैं चल तेन मैं मुफ्ती साहब को लै जाना उत्ते मैं फतवा लैन लै गया उन्हूं। वो जो मौलवी साहब फतवा लिख दिता ना तो मैं उन्होंने इशारा करके कहा भी पैसे मौलवी होने दे ते वो मेरे मूँह वाल वेखे तो मैं आखा भी की वेना है आंदा पहला मौलवी जिहड़ा उजड़न दे भी पैसे लैंदा है ते मैं तेनू आंदा कौन तू उजड़ तू ना तलाक दे हुण ते भाई फतवे दे पैसे देने ही पैने। और वीरा हर बंदे नू ढिड लगा जेड़ा मौलवी आखे ना मैं नहीं लैंदा वह बड़ा वड्डा झूठा ही सच्ची गल कर रही है एडा वड्डा झूठ है जिवें कीड़ी नू कवां उठ लैंदे सारे ही सिर्फ तरीका वारदात वखरा ही। बोलो आ कई रा पिंडा च मशहूरी करनी होवे ना ते पंजा चौं बीबियां कोल पैसे ना लवो दम फ्री कर दो वो जाके आखनगियां नहीं अल्लाह दी सौं ही कोई पैसे नहीं लैंदा दम करके आए हुण आप जी फूक मारदा अल्लाह सेह दे दिंदा। तो जो छेवीं बुढ़ी आउंदी ना उहनूं आंदे ने किलो गुड़ लै आवीं दो दातरियां लै आवीं हुण दसो सौ बीबी दम कराउणा होवे सौ किलो गुड़ जमा हो गया दो दो दातरियां किन्नी दातरी आउंदी। बोलो 500 दी आउंदी ते दसो भी 200 दातरी इकट्ठी हो जावे लख रुपये की दातरी है तो तुम 400 की ले लो 100 घट मौलवी दे दो। अल्लाह साढ़े लागे एक बंदा दम करता है वह 2.5 किलो गुड़ लेंदा है नाल दो दातरियां लेंदा है हुण दसो भी 2.5 किलो गुड़ तो 100 बंदा रोज़ आवे तो किन्ना बनता है उच्ची बोलो 250 किलो बन जाता है। ओए तरीका वारदात एक मेरा बेली मौलवी मां लैंदा है आंदा 3 भा मां लियाओ हुण दसो मां किन्ने दे भा ने उच्ची बोलो मां किड्डे महंगे 80 रुपये पाई हजरत साहब नूं पता है 80 रुपये पाए हकूमत रही तो हर एक नूं पता लग जाएगा। मैं ना पिछली चंगी आएगी हुण वह अगले ना भी स्वादों बेड़ा गर्क हो गया। अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए कहो आमीन। ऐ हुकूमत अल्लाह जानदा हुण जिहड़ी आ गई है ना जे इहदे कोल भी पाकिस्तान ना सुधरिया तो फिर इहदा अल्लाह ही हाफज है। अज जिन्हें तुसी बैठे मेरे नाल इक दुआ ते करो रल के अल्लाह पाकिस्तान दे कर्जे दूर फरमा अल्लाह गरीबां दे हालत रहम फरमा कहो आमीन। हजरत मैं अगले दिन रौला रौला पाया है क्या वजीरां दा पेट्रोल घटाओ शहबाज शरीफ ने सुन ली उन्हें बंद ही कर दिता वो मैं रौला रौला पाया सी अगले दिन चंगा मैं कहा इन्हां दा भी बंद करो क्या सी कि नहीं बोलो आ मौलवी कहिंदे ने सारे मौलवी डर के सी उहदी घूमत च ते मैं उदों भी बोलता रहा हुण भी बोलता है और इंशाला बोलता रहांगा जिहड़ा किसे दा काना ना होवे बोलता ही रहिंदा है ते जिन्हें कि को खा लिया होवे माल वह फिर मंडा मंडा पाउंदा है उहनूं शर्म आउंदी कहे सूर खाधा हुंदा है ते असी तां अल्लाह दा फजल है वीरा इक्को ही ज़हन रखिया है जिहड़ी रात कबर च उह बाहर नहीं की उच्ची बोलो जिहड़ी रात कबर चो तो डरना क्यों। आ मैनू खरे किन्ने रोज़ फोन ते धमकियां देंदे रहिंदे आ PTI दे चमूने बोलो इन्हां दे चमूने कई फोन ते अहीं इंज कर दांगे इंज कर दांगे मैं जा काम कर जाके हैं
वह आंदा जी इंज कर दांगे इंज कर दांगे 90 दिन च इंज कर दांगा हुण आंदा बस अपने घबराना नहीं मैं तेरे वड्डे इंज करते आए आज जिन्ने तुसी बैठे बोलो डरना किदे तो चाहिदा है अल्लाह तो डरना चाहिदा अल्लाह का डर दिल च रखो आ मसला सुनिया जे ध्यान नाल जिन्ने बैठे बोलो किदे दरबार च खर्चा नहीं लगता अल्लाह आंदा मेरे इत्थों गल चली सी ना मेरे मिलने नू लगदा कराया नहीं पढ़ो मेरे मिलने नू लगदा कराया नहीं मैं कोई दूर महल बनाया नहीं खाली हाथ आवें जोली भर देवां मैनू माल औलाद मैं जर देवां तेरी हर मुश्किल कर हल देवां पढ़ ला ला इकरा कलमे दा विरद करिए हक ला इलाहा ला कलमा पढ़न लग्या ना संगया करो इस कलमे दे राज न्यारे ने इस डुबदे बेड़े तारे ने सानू दस्या नबी प्यारे ने पढ़ ला इलाहा यार एक छत ते बह के जरा जिक्र करिए ते अल्लाह इत्थे बरकत पावे ते तुहाडे वल रहमत दी बारिश आवे हक ला इलाहा ला इस कलमे दे राज न्यारे ने इस डुबदे बेड़े तारे ने सानू दस्या नबी प्यारे ने पढ़ लाए ला सारे मिलके पढ़ लो प्यार नाल हक लाए ला यासीन बाबा जानी उच्ची पढ़ो इन्ना मजमा है एंट वालियां दी आवाज मेरे तक आवे किन्ने बैठे जे अल्लाह दे दीन दे नौकर इन्हां नूं वेच ले हाजरा कलमा पढ़दियां पता लगे अज वीरा इस दायरे ते जिक्रे खुदा हो रहा है जिक्रे मुस्तफा हो रहा है मिलके पढ़ना है हक ला इलाहा ला पढ़ ला इलाहा ला जदों मरा ते जुमे वाला रोज होवे मुँह काबे ते कलमे दा जोर होवे पढ़ो मुँह काबे ते कलमे दा जोर होवे मुँह काबे ते कलमे दा जोर होवे अल्लाह जानदा जिन्ने बैठे जे अल्लाह दी तौहीद ना प्यार करिया करो हजरत साहब भी आए ने कई उलमाए कराम अगे आ जाओ ना मेरे कोल अल्लाह ताडा आना कबूल फरमाए पिंड दे विच वी उलमाए कराम अज पहुंचे ने अल्लाह हाजरी ताडी कबूल फरमाए ऐ गल बड़ी वड्डी सुनन वाली है वीरा अल्लाह दी तौहीद बुलंद करिए अल्लाह पाक दा शिरक ना करिए अल्लाह नु वादा उला शरीक मनिया कर इन्ना शिरका ला जुल्म अजीम वीरा अल्लाह से होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए मखलूक से कुछ ना होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए इसी में हमारी कामयाबी है अपना यकीन बनाओ ईमान बनाओ जो कुछ होता है अल्लाह से होता है अल्लाह ही सब कुछ करने वाला है अल्लाह ही सारियां नु देने वाला है अल्लाह ही सारियां ते अपने करम नवाजियां करने वाला है अल्लाहू अकबर अल्लाह अपने नबी करीम नाल सच्चियां मुहब्बतां करिया कर अल्लाह आना कबूल फरमाए ऐ जिन्ने बैठे जे गल समझाना चाहना है ना वीरा ओदी तौहीद नाल प्यार करिया कर ओए ओनू ते पहचान ना होवे एक डड्डू नु वेख्या कर हजरत दाऊद अलैहि सलाम अल्लाह दे नबी नहीं आंदे ने अल्लाह सोने मेरे तो वध तेनू कोई याद करदा है अल्लाह पाप फरमांदे ने ए मेरे दाऊद दुनिया पली सो पली उ ए दाऊद अलैहि सलाम नू आंदे ने अल्लाह दुनिया पली सो पली है हजरत दाऊद अलैहि सलाम खाड़े पै गए आंदे ने अल्लाह सोने मैनू दस ना मेरे तो वध तेरी तस्बीह कौन बयान करदा है एक पता कौन है हजरत दाऊद अलैहि सलाम जिन्हां ते वीरा सुन ला ध्यान अल्लाहू अकबर जबूर उतरी है ते वीरा जदों पढ़दे सी उड़दे परिंदे रुक जांदे सी चलदे पानी रुक जांदे सी इन्ना अल्लाह ने दादी अल्लाह ने दिता सी वह दाऊद नबी दियां 100 बीवियां ने ते 100 दियां 100 ही तहज्जत गुजार
ਸਾਡੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗਿੱਡਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀਆਂ। ਇਹ ਸਾਡੀਆਂ ਜਦੋਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਬੂਥੇ ਵਿਖਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹਾਂ 'ਤੇ ਗਿੱਡਾਂ ਲੱਗੀਆਂ, ਬੂਥੇ 'ਤੇ 12 ਵਜੇ ਜਦੋਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸੁਰਖਾ ਪਾਊਡਰ ਲਾ ਕੇ ਠੀਚ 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 ਜਾਂਦੀਆਂ। ਹਾਂਜੀ, ਸੁਰਖਾ ਪਾਊਡਰ ਲਾ ਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਬਹਿਣਾ ਬੁੱਸੀਆਂ ਤਰੱਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਣੀ, ਲੜੂ ਮਰੂ ਕਰੀ ਜਾਣਾ। ਕਿਉਂ ਤਾਇਆ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਗਾ? ਇਹ ਬਾਲੀ ਦਾ ਅੱਬਾ ਲੱਗਦਾ, ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ? ਚੌਧਰੀ, ਚੌਧਰੀ ਸੂਬੇ ਖਾਂ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਵੇਲਾ, ਮੈਂ ਸਿਆਣ ਲਿਆ ਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਆਰ। ਅੱਲਾ ਉਮਰ 'ਚ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ। ਉਹ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੱਸੋ, ਬੀਬੀਆਂ ਘਰ ਜਦੋਂ ਬਹਿੰਦੀਆਂ ਬੁੱਸੇ ਤਰੱਕੇ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ? ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੰਨਤ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਲਈ ਮੇਕਅਪ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੋਜ਼ਖ ਜਾਣੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਘਰ ਸੁੱਜੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਦੁਕਾਨਾਂ 'ਤੇ ਆਸਸ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਏ, ਪੈਣਾ ਹਾਰ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕਰਨਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੀ, ਪਰ ਖਾਮਦ ਵਾਸਤੇ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀ 'ਚ ਕਰਨਾ ਹੀ। ਜਦੋਂ ਖਾਮਦ ਆਵੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਹਿ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹਣਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਦੁੱਖ ਦੀ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਅਦਬ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦਿਆਂ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ ਸਭ ਕੁਝ ਮੁੱਕਾ ਹੀ, ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਲੈ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਮੁੱਕਾ ਹੀ ਇੱਥੇ। ਆਉਂਦਿਆਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ, ਨਹੀਂ ਭੈਣਾ, ਜਾਂਦਿਆਂ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਫਲਾਣੀ ਸ਼ੈ ਮੁੱਕੀ ਹੈ, ਬੈਰ ਸ਼ਹਿਰੋਂ ਲਈ ਆਵੇ। ਜਿਹੜੀ ਔਰਤ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਵਾਸਤੇ ਬਣ ਠਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਅਤੇ ਬਗਾਨਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿੰਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਬੜੀ ਮਾਰ ਪੈਣੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਬਰ 'ਚ ਵੀ ਮਾਰ ਪੈਣੀ। ਅੱਲਾ, ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਛੱਪੜ ਵਿੱਚੋਂ ਮੱਝ ਕੱਢਣੀ ਔਖੀ ਹੈ, ਸਪੀਕਰ ਅੱਗੋਂ ਮੌਲਵੀ ਲਾਉਣਾ ਔਖਾ ਹੈ, ਗੱਡੀ ਵਿੱਚੋਂ ਮੱਖੀ ਕੱਢਣੀ ਔਖੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਵਿਆਹ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਬਿਊਟੀ ਪਾਰਲਰ 'ਚੋਂ ਬੁੱਢੀਆਂ ਕੱਢਣੀਆਂ ਔਖੀਆਂ। ਰੋਟੀਆਂ ਠੰਡੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਮੈਂ ਜੰਜ ਗਿਆ ਕੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ ਤਾਇਆ, ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਜੰਜ ਗਿਆ ਕੁਜਰਾਂ ਵਾਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਆਇਆ ਜੇ, ਮੈਂ ਚਲੇ ਗਿਆ। ਉਹ 3:45 ਹੋ ਗਏ, ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਪੀੜ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਨਾ ਜੰਜ ਪਹੁੰਚੀ ਨਾ ਰੋਟੀ ਖੁੱਲ੍ਹੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਲੇਟ ਕੀ? ਇਹ ਦੂਲਨ ਲੇਟ, ਹੁਣ ਦੂਲੇ ਵੀ ਲੇਟ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਆ ਸਾਡੀ ਵਿਆਹ ਜਦੋਂ ਹੋਇਆ ਨਾ, 2010 'ਚ ਮੇਰਾ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ, ਅਕਤੂਬਰ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਸੀ, ਗਰਮੀ ਬੜੀ, ਲਾ ਮੈਂ ਨਲਕਾ ਸਾਡੇ ਘਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸਰਕਾਰੀ, ਉਹ ਟੂਟੀ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਧੋਤਾ, ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ। ਕੋਈ ਕੀ ਟਿਸ਼ਨ ਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਲਾੜਾ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੋਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਵਲੀਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਵੀ, ਮਕਲਾਵੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਵੀ, ਬੋਲੋ ਹੁਣ ਤਾਂ ਭਾਈ ਤਿਆਰ ਹੋਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਆ ਤੁਸੀਂ ਤਫੈਲ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਓ, ਬਿਊਟੀ ਪਾਰਲਰ ਸਿਆਣਿਆਂ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ। ਅੱਲਾ, ਕਸਮੇ ਸੱਚੀ ਗੱਲ, ਸਿਆਣਿਆਂ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ। ਉਹ ਭਾਈ ਐਸੀਆਂ ਕਰੀਮਾਂ ਮਲਦੇ ਨੇ ਸੂਬੇ ਖਾਂ, ਬੰਦਾ ਸਿਆਣਿਆਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਉਂਝ 3 ਕੁ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਹੋ ਗਿਆ, 3 ਕੁ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਧੋਖਾ ਹੁੰਦਾ, 3 ਕੁ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ। ਓਏ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਸਨ ਚਾੜਿਆ, ਬੋਲੋ ਕੋਈ ਦੇ ਸਕਦਾ? ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਮਾਨ ਦੀ ਦੌਲਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਇਆ, ਕਹੋ ਆਮੀਨ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਜਿੱਥੇ ਲਿਆ ਕੇ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਂ, ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਕੋਲ ਮੰਗਣਾ ਹੈ, ਬੋਲੋ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਮੰਗਣਾ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਕੋ ਮੰਗੀਏ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਹਰ ਸ਼ੈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਆਂਦਾ ਇੰਨਾ ਸ਼ਿਰਕ ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲਮੁਨ ਅਜ਼ੀਮ, ਉਹ ਪਾਪੀਆ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹ ਕਰਕੇ ਆ ਜਾਈਂ, ਸ਼ਿਰਕ ਨਾ ਕਰਕੇ ਆਵੀਂ। ਇੰਨਾ ਹੂੰ ਮਈ ਸ਼ਿਰਕ ਬਿੱਲਾ ਫਕਤ ਹਰਮ ਅੱਲਾ ਲਈ ਹਿਲ ਜੰਨਾ, ਅੱਲਾ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਮੁਸ਼ਰਕ ਅਤੇ ਜੰਨਤ ਹਰਾਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ਰੀਕ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬਣਾਵੀਂ। ਰਾਤ ਸੌਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿਆ ਕਰ, ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ਰੀਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵਾਦਾ ਉਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮੰਨਣਾ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਨਬੀ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਹੈ, ਆਖਰੀ ਰਸੂਲ ਹੈ। ਮਾਂ ਕਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦੁਨ ਅਬਾ ਅਹਦ ਮਿਰ ਜਾਲਿਕੁਮ ਵਲਾ ਕਿ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਵ ਖਾਤਮ ਨਬੀ, ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਹੈ, ਆਖਰੀ ਰਸੂਲ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਬੀ ਆਉਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਬੜ ਕੇ ਸੋਇਆ ਕਰ, ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਵਾਹਦਾ ਉਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮੰਨਣਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਵਰਗਾ ਅਰਸ਼ 'ਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਫਰਸ਼ 'ਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ,
ते तेरा नबी भी आखिरी नबी मनना है। हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं आखिरी नबी ते आखिरी रसूल मनना है। सुनिया जे ध्यान मेरे आवीरा कुरान नाल मुहब्बत पा लाओ। मेरे नबी फरमाते ने जनाजा पढ़ने जाइए ओह पहाड़ जिन्ना सवाब मिलता है। जनाजा पढ़ के कबर न नपीए मुर्दा नप के आइए दो ओहद पहाड़ जिन्ना सवाब है। जेड़े वेख के आए ने उन्होंने पूछया जाना अल्लाह जानदा वे अल्लाह सब न ले जाए ना नंबरदार भी अल्लाह ले जाए अल्लाह मौलवी साहब न ले जाए मैनू भी तहनू भी सब न कवो इंशाला वह जाना है ना इंशाला जाना इंशाला वह तंदरुस्ती च जाया करो। कई गोडिया गिटिया तो रह जा कहते ने अपे उमरे तो कर लो मगर दुआ करते ने उत्थे ही रह जाए। गूठा लवा के घलते ने कई कई गूठा लवा लेंगे अल्लाह अकबर अल्लाह ना ना मेरे वीरा इंज ना करया करना ऐ सुन जरा मसला सुन वाला है। ये बीबी का जनाजा पड़िया वे खलोता चोर इन्हें जनाजा पड़िया तो कबर न सन ला दी स्लैपा बुढ़िया के बच्चों नूर दे नवजी रोशनी वाले उल्ले खुशबूं पंदियां ने ये डरिया फिर भी नहीं रोज़ का गिजा सी जेड़े वाले जनाब इन्हें कबर खोदी स्लैपा भरिया कीतिया अपन चोरे वक्त दा जनाब सुनो जरा ध्यान इस बीबी का जनाजा भी पड़िया है सलाम भी फेरिया है कब्र ते खड़ा है निशानी लाई है रात दा बिखाए कब्रस्तान आया है इन्हें वेख्या ना कोई वेखदा नहीं पिया जेड़े वाले स्लैब पुटी बीबी दे कफन वाल हथ किया हजे उंगल का फर्क होएगा इंच का फर्क होएगा तो कफन विचों आवाज आई जंती जंती दा कफन पिया खोलता है जंती जंती दा कफन पिया खोलदा है। इहदे कलेजे नूं रोग पै गया स्लैपां रखियां मिट्टी पाई ते सोचन लग पिया इह ते बीबी चलो चंगी है इह आ गया शहर इहने आण के वेख्या ना आंदा अल्लाह वालिओ दसो इस बीबी दे अमल की ने उहने आख्या की पुछ के करना ही ना इहने बीबियां भेजियां इहदे बारे महल्ले च पता लवा के आउणा इह बीबियां पता लैण गईयां ने सारा महला गवाइयां पा रहा है। इस बीबी ने कुरान पढ़ाया है महल्ले दियां बच्चियां पढ़ाइया ने आप बड़ा कुरान पढ़ती सी तलावत करती सी अपनियां बच्चियां नूं कुरान दी तलीम देंदी सी महल्ले दियां बच्चियां नूं कुरान दी तलीम देंदी सी इन्हें सारा महला कुरान वाला बनाया है ये कुरान दी कारी है इन्हें कुरान पढ़ाया है खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमाहु जिहड़ा कुरान पढ़ांदा बेहतरीन है जिहड़ा कुरान सिखदा बेहतरीन जेड़ा कुरान सिखांदा बेहतरीन वाला कदी असर नल कुरान कुरान उन्नाल आसान है जेड़े सिखदे ने इन दीन यसरू दीन आसान है किन्ना ली जेड़े सिखदे ने वाला कदी असर नल कुरान ओ मेरे आवीरा इस बंदे ने महल्ले विच रौला पा दिता लोको इस बीबी नू अल्लाह ने जन्नत दे दित्ती लोकां पुछिया क्यों कहिंदे ने अल्लाह ए ते पता लग गया है इहने मालक दे दरबार विच आवाज लई मौला ए ते समझ आ गई है बीबी कुरान पढ़ांदी सी कुरान पढ़दी सी अज जन्नत लब गई है पर मौला मैं ते कफन चोर हाँ मैं लोकां दे मुर्दियां दे कफन चोरी कर लैना है मैनू तेरा डर कदी नहीं आया अज मौला समझ नहीं आई कि मैनू क्यों जंती बनाता ही अल्लाह का फरमांदे ने गैब च आवाज आई ओ जंती दा जनाजा पढ़न वालिया मैं सारे जंती बना दिते पिंड दी मरग ना छड़िया कर मौत गई हो जे जनाजे नाल पहुंचिया कर अल्लाह दे नबी फरमांदे ने जेड़ा बंदा फौत हो जे ओदे जनाजे नाल 40 मुआहद बोलो कौन 40 मुआहद जिन्हां कदी अल्लाह ना शिरक ना कीता होवे
क्या वे अल्लाह तू वादा उला शरीक वो 40 बंदे उस जनाजे शामिल हो जन ते कह दन अल्लाह इनू बख्श दे अल्लाहुम्मा अग़फिर लहुम अरहमहुम्मा फी वाफ़ुहुम इन्नका अंतल गफूर रहीम अल्लाहुम्मा अग़फिर लहुम अरहमहुम्मा फी वाफ़ुहुम अक्रिम नुज़ुलहुम वस्सि मुदखलहु वाग्सिलहु बिल माई वस्सलजि वल बर्द वनक्किहि मिनल खताया कमा नक्कैता सौबल अबयज़ु मिनद दनस अल्लाहुम्मा अब्दिल दारन खैर मिन दारिही वाखलन खैर मिन अहलिही वज़ौजन खैर मिन ज़ौजिही अल्लाहुम्मा अइज़हु मिन अज़ाब अल-क़ब्र व अज़ाब अन-नार अल्लाहुम्मा अग़फिर लि अय्यना व मय्यतिना व शाहिदिना व गाइबिना व सग़ीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उनसाना अल्लाहुम्मा अहयैतहु मिन्ना फ़अहयिही अलल इस्लाम व मन तवफ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान अल्लाहुम्मा ला तहरिम नाजराहू वला तफ्तिन नबादाहू। मेरे नबी ने फरमाया 40 तौहीद परस्त बंदे जिन्ना के आवे अल्लाह अर्श ते तेरा शरीक कोई नहीं, फरिश्ते मेरे मुहम्मद दा शरीक कोई नहीं, अर्श ते तेरे जिहा कोई नहीं, फरिश्ते मेरे नबी जिहा कोई नहीं। ते 40 बंदे कहन अल्लाह इनू माफ कर देना। अल्लाह आंदा है जेड़ा उहदा जनाजा पढ़न वाला होवे अगर मरन वाला जंती है मगर दोस्त की खड़े ने मैं सारिया नू जंती बना देना है। ते जे सारे पिछे दोस्त की खड़े ने मौलवी समेत मैं अपने आप नू वेचना रखा लोगों ना मौलवी कल्ला ही जंती है। जे सारे पिछे पढ़ाउण वाला भी पढ़न वाले भी दोस्त की सिर्फ जिहदा जनाजा पढ़ाया वह जंती है ते अल्लाह दा मैं सारिया नू जंती बना देना है। ते जे मैयत दोस्त की है गुनाहगार पर शिरक नहीं किया अल्लाह नाल बोलो की नहीं किया शिरक नहीं किया अल्लाह नाल अल्लाह से होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए और मखलूक से कुछ ना होने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए अल्लाह ही से सब कुछ होने का यकीन हमारे दिलों में होए वखाफूनी इन कुंतुम मोमिनीन अल्लाह से डरो अगर तुम मोमन हो या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक्का तुकातेही वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून। ऐ ईमान वालो अल्लाह तो डरो जिवें डरन दा हक असल है। अल्लाह कहंदा जिहड़ा मेरे तो डरदा है मैं मखलूक दे दिल चों दा रोह पैदा कर दिंदा। 40 बंदे जिदा जनाजा पढ़ किन्ने बंदे अल्लाह दा मनु बख्श देना। अगर वह कहन दिलों के अल्लाह इनू बख्श दे वो दुआ करन फातिहा पढ़न जनाजा पढ़न तो अल्लाह आंदा कि मैं उन्हें बख्श देना। अगली गल सुनने वाली तो जे जनाजे वाले सारी दोज की ते वेच एक जंती खड़ा है किन्ने खड़े ने एक एक जंती तो अल्लाह आंदा मैं फिर भी सारिया नू बख्श देना है। मेरा परमांदे ने बुरे बंदे दी सोबते में ते जिमें दुकान दुहारा कपड़े पावे ओ कुंज कुंज बइए चिंगा पैन हजारा चंगे बंदे दी सोहबते में ते जिमें दुकान अतारा सौदा पावे मूल न लइए हुले आन हजारा। बाबा बुल्ला कसूरी आंदा बुल्ले शाह आंदा चंगियां दे लड़ लग के मेरी झोली पै गए फुल बुरियां दे लड़ लग के बुलिया तेरे अगले भी गए ढोल। चंगियां ना रिया कर। एक मसला होर दसा इत्थे जे कबूतरबाजा ना यारी होएगी जनाजे च कबूतरबाज आउणगे जे शराबियां ना यारी होएगी जनाजे च शराबी आउणगे जे सियासतदानां ना यारी होएगी जनाजे च सियासतदान आउणगे जे ठगां ना यारी होएगी जनाजे च ठग कट्ठे आउणगे जे आरतियां ना यारी होएगी जनाजे च आरती आउणगे जे दुकानदारां ना यारी होएगी जनाजे च दुकानदार आउणगे ते जे नमाजियां ना यारी होई जनाजे च नमाजी आउणगे।
ਇੱਥੇ ਵੀ ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਦੱਸ ਜਾਵਾਂ, ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾ ਸੁਣ ਲਈ, ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਨਾ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮਨ ਤਸ਼ੱਬਾਹ ਬਿਕੌਮਿਨ ਫਹੁਆ ਮਿਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਰਹੋਗੇ ਕਿਆਮਤ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਠਾਏ ਜਾਓਗੇ। ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਦ ਤੱਕ ਚੰਗੀ ਨੇਕੀ ਕਰਨਗੇ, ਚੰਗੀ ਜਨਾਬ ਜੀ ਗੱਲ ਕਰਨਗੇ, ਤੈਨੂੰ ਸਵਾਬ ਮਿਲੇਗਾ। ਅੱਜ ਕਿਤਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਰਾ ਬੈਠੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਅਹਿਬਾਬ, ਜ਼ਰਾ ਸਾਰੇ ਵਾਅਦਾ ਕਰੋ, ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਇੱਥੇ ਭੇਜਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਭੇਜੋ। ਦੋਸਤ ਅਹਿਬਾਬ ਨੂੰ ਕਹੋ ਅੱਲਾ ਕੋ ਦੁਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਇਹਦੀ ਅਤਲ ਮੁਤਕੀਨ ਵਸਲਾਤ ਵਸਲਾਮ ਅਲਾ ਰਸੂਲ ਨਬੀਲ ਕਰੀਮ ਰੱਬਾਨਾ ਤਿਨਾ ਫਿਦ ਦੁਨੀਆ ਹਸਨਾ ਤੂੰ ਫਿਲ ਆਖਿਰਤ ਹਸਨਾ ਤੂੰ ਵਕੀਨਾ ਅਜ਼ਾਬ ਅਨਾਰ وقنا عذاب القبر وقنا عذاب العشر وقنا عذاب الميزان اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم اللہ جنیاں پہنا آئیاں نے پرائے نے کران چسلوک اتفاق عطا فرما اللہ عورتاں نوں خاندان دی خدمت کرن دی توفیق عطا فرما تے خاندان نوں بیویاں نال اچھا سلوک کرن دی توفیق عطا فرما تے جدو خاوند گھر آون تے بیویاں چائی رجن تے جدو بندے گھراں چ وڑن تے اپنیاں بیویاں نال اچھے سلوک اتفاق والیاں گلاں کرن تے اللہ گھراں دے سکھ عطا فرما اللہ جنہاں دیاں اولاداں نہ فرماؤں نے ماپیاں دا فرما بردار بنا تے میرے لاجپال مالک قرض داراں دے قرضے دور فرما تے اللہ ایمان تے رکھی ایمان تے ماری تے مردے وقت کلمہ نصیب فرمائی تے قیامت الدن اپنے نبی دی شفاعت نصیب فرمائی تے میرے مولا کریم جنے دوست ہے باب آئے نے تے اللہ دعا واسطے ہاتھ اٹھائے نے اللہ اپنی رحمت دی بارش نازل فرما اللہ تیرے بندے بندیاں تے جانور تڑپ دے پے نے تے اللہ زمیناں خشک ہو گئیاں نے تے مولا کریم درخت بھی خشک ہو رہے نے تے جانور بھی تڑپ دے تے چرند پرند نوں بارش دی لوڑ ہے تے رحمت دی بارش نازل فرما اللہ جننے آئے نے نیک دلی خواہشاں پوریاں فرما ਹੁਣੇ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਤਾ ਫਰਮਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੁਖੀਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜੇ ਬਿਮਾਰ ਨੇ ਸ਼ਿਫਾ ਤਾ ਫਰਮਾ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦਾ ਬਾਗ ਬਣਾ ਅੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਨੇਕ ਔਲਾਦ ਤਾ ਫਰਮਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਵਿਆਹੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਸੁੱਖ ਤਾ ਫਰਮਾ ਤੇ ਮੌਲਾ ਕਰੀਮ ਇਸ ਬਸਤੀ 'ਚ ਜਿੰਨੇ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਗਏ ਨੇ ਕਬਰਾਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦਾ ਬਾਗ ਬਣਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜੋ ਅਸਾਂ ਦੀਨ ਦਾ ਬੂਟਾ ਲਾਇਆ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਆਬਾਦ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਸੱਚੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਤੇ ਮੌਲਾ ਕਰੀਮ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਭ ਦਾ ਖਾਤਮਾ ਬਿਲ ਖੈਰ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਦੁਖੀਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਸਾਡਾ ਮਿਲ ਬੈਠਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤ ਹੈ ਬਾਪ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਭ ਦੀਆਂ ਨੇਕ ਦਿਲੀ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਫਰਮਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਬਿਹਤਰ ਸੁਭਾਅ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾ ਤੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਭਰਾ ਆਏ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਆਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਉਮਰਾਂ 'ਚ ਬਰਕਤਾਂ ਫਰਮਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜੀ ਬਸਤੀ 'ਚ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਬਸਤੀਆਂ 'ਚ ਆਪਣੀਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਨਾਜ਼ਰ ਫਰਮਾ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਬੱਚੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਿਕਲਣ ਤੇ ਬਸਤੀਆਂ 'ਚ ਜਾਣ ਤੇ ਉੱਥੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ ਆਮਦ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬਸਤੀਆਂ 'ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੀਨ ਦਾ ਕਾਰੀ ਬਣਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਥੱਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਪਰ ਵਛਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਚਿਉਂਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਬਿੱਲਾਂ 'ਚ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਸਮੁੰਦਰ ਦੀਆਂ ਮੱਛਲੀਆਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਫਾਸਤਾਂ ਫਰਮਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਨੇਕ ਦਿਲੀ ਤਮੰਨਾਵਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਫਰਮਾ ਇਹ ਬੱਚੇ ਖੁੜੀਆਂ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ ਅਮਾਦ ਸਾਹਿਬ ਦੂਸਰਾ ਤੇਰਾ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ ਸਾਇਮ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਆਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਅਤੇ ਮੌਲਾ ਜੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੂਟਾ ਲਾਇਆ ਹੀ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕੱਟੇ ਉੱਡਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਸਾਡਾ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਇਹ ਸੋਲੰਗ ਵੀ ਬਣਵਾ ਦੇ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਇੱਥੇ ਬਿਜਲੀ ਬੜੀ ਘੱਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਵੀ ਲਵਾਉਣ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਦੇ ਦੇ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਤੂੰ ਹੀ ਕਰਨੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਬੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇਰੇ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਅਤੇ ਮੌਲਾ ਕਰੀਮ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ 'ਚ ਪਿਆਰ ਤੂੰ ਪਾਉਣਾ ਹੈ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੈ ਹੋਕਾ ਦੇਣਾ ਅਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਤੇਰਾ ਕੰਮ ਹੈ ਤੂੰ ਅੱਲਾ ਸਾਡੀਆਂ ਨੇਕ ਦੁਆਵਾਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਅਤੇ ਮੌਲਾ ਜਿਹੜੇ ਜਾਦੂਗਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਾਦੂ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਜਿਹੜੇ ਹਾਸਦ ਨੇ ਹਸਦ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਅਤੇ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਦੇ ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਅਤੇ ਸਰੀਰਾਂ ਦੇ ਸ਼ਰ ਤੋਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਪੂਰੀ ਬਸਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਨਜ਼ੂਲ ਫਰਮਾ।